सुन ले मेरे भाई, देख उधर बहुत काला काला बादल हो रहा है। मोबाइल अच्छे से चार्ज करके रखना, नहीं तो रात को नींद भी नहीं आएगा और मच्छर भी बहुत काटेगा। बू मच्छर बहुत खाएगा मेरा भाई। लाइट नहीं आ रही है और मोबाइल अच्छे से चार्ज करके रखना, क्योंकि रात के 12 बजे तक तू वैसे नहीं सोता, मेरे को मालूम है। और तू अच्छे से नींद आने के बाद मच्छर भी खाएगा, तो भी तू 12 बजे के बाद